अदाकारा यमुना ज़ैदी की सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें वो मोटर बाइक की सवारी कर रही हैं। यमुना ज़ैदी इन दिनों थाईलैंड में सैरो तफरीह कर रही हैं, जिसकी वीडियो इन्होंने अपने मद्दाहों के साथ शेयर की। वीडियो में देखा जा सकता है कि अदाकारा यमुना ज़ैदी थाईलैंड की सड़कों पर मोटर बाइक के मज़े ले रही हैं। इस दौरान इन्होंने थाईलैंड की सड़कों और इमारतों के साथ साथ वहां के मज़ेदार खानों की भी वीडियोस बनाई।